यार ये मैगी एक ऐसी स्पेशल मैगी है जिसे खिलाकर आप किसी का भी दिल जीत सकते हो, सच्ची मुच्ची। पहले एक पैन में बटर को अच्छे से गर्म करना है, हल्का चॉप किया हुआ गार्लिक, हरी मिर्ची को डाल के सौटे कर लो। और इस मैगी का राजा बेटा है टमाटर, तो एक बड़े से टमाटर को ऐड करना क्योंकि असली फ्लेवर यही देने वाला है। साथ में कश्मीरी लाल मिर्ची, नमक, काली मिर्ची, हल्दी, मैगी मसाला डालकर मिक्स कर लो। और अब जितनी मैगी बनानी है उसी हिसाब से पानी ऐड करना। मैंने यहाँ पर 2 मैगी बनाई है, साथ में ऐड कर दिया मैगी मसाला। और बस पहले हाई फ्लेम पर मैगी को बनाना है और जब इसका पानी खत्म हो जाएगा तो ऐड करना प्रोसेस चीज या फिर मोज़रेला चीज, ऊपर से हरा धनिया, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो ऐड करके बनेगी ये चीज टमाटो मैगी। और मैगी लवर रेड हार्ट कमेंट करना।